करोड़ों दर्शकों का मिल रहा साथ। एमपी की बात एमपी न्यूज के साथ। गांव में रोड नहीं, ग्रामीण है त्रस्त और मंत्री जी के कान में आवाज नहीं पड़ रही। लागत है अपने काम में कुछ ज्यादा है व्यस्त। अरे ये पूरा मामला जो है सीधी जिला के गांव एकठे है खड्डा खुर्द गांव, जहां 10 किलोमीटर के रोड खातिर जनता परेशान ही, आवाज लगाए पड़ी ही, लेकिन मंत्री जी हो के सुने। अब यह बात अपना पचन का बताई कि एक जागरूक महिला है जिनका नाम लीला साहू है, जो उनके बहुत पहले से रोड ना होए के मांग कर रही हैं और सोशल मीडिया के जरिए अपन बात पहुंचा रही, रोड के वीडियो दिखा रही कि देखा भैया या में हम बच्चे समस्या के सामना कर रहे हैं और तू बच्चे जौन है कौनो काम नहीं करवा रहे है। ओहो मत सुनी। अरे पीडब्ल्यूडी के जो मंत्री यहाँ राकेश सिंह जी वो एक विवादित बयान दे देते हैं कि सड़क है तो गड्ढा तो होवे करी, यह कोनो बात होती। और साथ ही साथ यह कहते हैं कि लीला साहू जैसे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर अगर आवाज़ उठाई, वीडियो बनाई तो कहाँ हम बची सीमेंट और डब्बा लेके रोड बनावे पहुँच जाब, ना पहुँचब तो का करब। अरे बतावा कि पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों के और इन सब के काम जो सौंपा गया है जिम्मेदारी का है रोड बनवाओ ना, तो यह ना करब तो का करब अपना पचे। बात तो यह है ऐसा विवादित बयान दे से पहले सोचा चाहिए रहा। अब दूसरी बात करी थे कि अब जब 2024 में वीडियो बना खूब वायरल भा तो का भा कि सांसद जी पहुँचे लीला साहू जी के घरे में। ओके बाद उनसे कहीं कि अरे जिज्जी अपना टेंशन न ली, महीना भर में रोड बन जाई। तो सबको ऐसा होगा कि अरे भा आवाज़ सुन लीन गए रोड बन जाई। ओके बाद जो आश्वासन रहा वह हवा में उड़ेगा, अगली बरसात आई तो रोड के वह हाल होगा। अब फिर का भा 2025 में फिर लीला साहू जी जो है वीडियो बनाई। ओके बाद अपना पचन का बताई फिलहाल वो खुद है गर्भावस्था में है और उनके गाँव में 8 से ज़्यादा महिला फिलहाल गर्भावस्था में है। ऐसा मता बात सुना चाहिए। अब मान ली रोड इतनी खराब, एम्बुलेंस तो आ ना पाई तो महिलन का समस्या होती, प्रसव पीड़ा उठाती तो ऐसा में कितनी बड़ी समस्या उत्पन्न हो सकती। और एक थे वो बात बताई कि एक पहले बहुत लोगन के जानू जा चुकी। ऐसा में ग्रामीण के अंदर जो हला फला मच रहा है भाई कि कुछ दिक्कत होगा तो हम बच्चे का करब। और गाँव कितना ज़रूरी होता है। भारत देश की आत्मा गांव का मानी जाती और गांव में मजदूर, किसान और ऐसा लोग रहा थे जो उनके निम्न वर्ग के होते और बड़ी मेहनत करके देश के आर्थिक व्यवस्था में अपन योगदान देते। ऐसा आज वो मात्र 10 किलोमीटर के रोड खातिर परेशान है, भटक रहे हैं, सरकार के जो सिस्टम के पूरा इर्द गिर्द चक्कर लगा रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं, लेकिन सुनवाई नहीं हो रही है। हवा में जो है वादा कीन जा रहा है और वादा कीन जा रहा है, ऊपर से सोशल मीडिया के चुनौती दी जा रहा है कि सोशल मीडिया का होता है। अरे भैया आज के ज़माने में सोशल मीडिया का नहीं होता है, निगेटिव पॉजिटिव दोनों एंगल है। सोशल मीडिया के ज़रिए जन जन तक आवाज़ पहुंचती और लोग हकीकत से वाकिफ होते हैं। तभी तो लीला साहू जो है ही सोशल मीडिया के ताकत का समझें, वो अपन वीडियो बना के अपलोड करें और बड़े बड़े चैनल जो हैं उनके जो कहानी का आज दिखा रहे हैं। लेकिन इतना करे के बावजूद उन रोड नहीं बन पा रही है। यह सोचे वाला एक गंभीर मुद्दा है। अगर गांव के किसान, गांव के मजदूर और गांव में रहे वाले लोग अगर परेशान हो रहे हैं, जब बुनियादी ढांचा डगमगा रहा है तब मंजिल और इमारत कैसा खड़ी हो सकती। ऐसा में विवादित बयान दे के बजाय हमार तो मान्यता ही कि अपना पचन का समय से तय समय से रोड बनवा दे चाहिए, जो ने मजदूर, किसान और गर्भावस्था से जूझ रही समस्या से महिला, इन सब का राहत मिल जाए और अपना पचन का वोट बैंक की राजनीति नहीं बल्कि विकास की राजनीति देखेगा मिले। यानी विकास हो रहा है जैसे ग्रामीणों प्रसन्न हैं और लोग वाहवाही कर रहे हैं, तो वोट नहीं सिर्फ काम हो चाहिए। और अपना पचन का बताई कि आओ ऐसा कौन कौन गांव है जहां रोड नहीं बने। कहे कि यह तो एक गांव की समस्या नहीं है, जब बारिश आवती तो ऐसे बहुत से ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां रोड नहीं बन पा रही है और रोड ना होए की समस्या से आम नागरिक, आम लोग जो है जूझ रहे हैं और यह एक बड़ी समस्या है। एमा ध्यान दे आवश्यक है। अब सोची अपना खड्डा खुर्द के हालत बताई तो जब महिलन का प्रसव पीड़ा उठा थी अस्पताल जाए है तो ऐसा में ट्रैक्टर में लाद के ले जाए पड़ा था। और ट्रैक्टर ऐसा मशीन होती भाई कि ओमा थोड़ा धक्का लग जाता है तो महिलन की समस्या और बढ़ जाती। यह गंभीर विषय नहीं है। ऐसा वहाँ जो उन्हें अपने पचन का बताए कि लीला साहू गई खुलेआम चुनौती दे रही। अगर कुछ होता है महिलन का
ये शिशुअन का तो एक जिम्मेदारी सिस्टम लेकर तैयार रहा है। कहीं का रोड तो बनवा नहीं रहा है तो समस्या तो हो ही। तो हमारा विचार यह है कि ऐसे समस्याओं के समाधान जल्द से जल्द कर रही जाए जो कोनो बड़ी घटना ना हो और लोगों का राहत मिल जाए। और ऐसे दिलचस्प और ज़रूरी जानकारी अपने पचिन का विंध्य की मशहूर भाषा बघेली में सुने को तो अपने पचिन शनिवार रविवार MP न्यूज़ TV में बघेली बुलेटिन ज़रूर सुनब। काहे खातिर या ना एक नौखर भाषा है या तो अपना पचिन की भाषा। तब तक खातिर राम राम। करोड़ों दर्शकों का मिल रहा साथ, MP की बात MP न्यूज़ के साथ।